हेलो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ कि ट्रिमर जो होता है, जो साउंड ज़्यादा करता है, उसको कैसे ठीक किया जा सकता है। इसके बारे में मैं आज आप लोगों को वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इससे पहले मैंने और एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि ट्रिमर का जो स्लो चलता है, बाल काटते समय स्लो चलता है, काटता है, उसको कैसे ठीक करें। तो उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन में दे दूँगा, वहाँ पर से जाकर आप देख सकते हैं। तो अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप ट्रिमर का साउंड ठीक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि ये मेरा ट्रिमर है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये मेरा ट्रिमर है FYC का। और फिलहाल इस ट्रिमर का भी साउंड काफ़ी ज़्यादा है, जैसे कि आप देख सकते हैं, बहुत काफ़ी ज़्यादा है। तो इसको मैं एडजस्ट करने के लिए साउंड को यहाँ पर इस पॉइंट को दिखाया जा रहा है, देख पा रहे हैं। इसको आपको ऐसे घुमाना है, इसे आपको एडजस्ट कर लेना है और इसके बाद में चला कर देखना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस ट्रिमर का साउंड अभी नॉर्मल हो चुका है। तो ठीक इसी तरह आपको इस ट्रिमर का साउंड को ठीक करना है। तो यही था दोस्तों आज का वीडियो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा।